तो भाई चेक करो, ये मेरे पास रहता है आईफोन 14 प्रो मैक्स ब्लू कलर का। भाई बैक ग्लास पूरा टूटा है, तो फटाफट इसका बैक ग्लास निकालते हैं, फिर क्लीन करके हम आपको दिखाते हैं। तो अभी चेक करो भाई, इसको हमने पूरा बैक ग्लास निकाल दिया है। तो अब इसमें जो बैक ग्लास लगाएंगे वो भी हम आपको दिखाते हैं, फिर फिटिंग करेंगे। तो ये देख सकते हैं, ये हमारा बैक ग्लास है जो कि हम फिटिंग करने वाले हैं इसमें ब्लू कलर का। तो चलो फटाफट फिटिंग करते हैं। तो भाई चेक करो, अभी हमने इसकी फ़िटिंग कर दी है। तो भाई एक नंबर फिटिंग है। भाई वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में।